सारे भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपको बताने वाला हूं कि मैंने एक फ्लिपकार्ट से गोरिल्ला ट्राइपॉड मैंने ऑर्डर किया था, वो आ चुका है। उसका मैं अनबॉक्सिंग मैं करने वाला हूं। तो ये मेरे को ट्राइपॉड मिला है कुछ 399 रुपीज़ मेरे को ट्राइपॉड इसका मिला है। इसका बहुत ही अच्छा क्वालिटी का मुझे ये ट्राइपॉड मिला है और मैं बताऊँगा कि मेरे डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दिया हूँ, आप जाके उधर परचेस कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करता हूँ दोस्तों।